हेलो गाइस, कैसे आई होप लोग कि आप लोग अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की वीडियो में आपको कॉमेडी वीडियो कैसे एडिट करना है, कैसे आपको बनाना है, आज की वीडियो में कंप्लीट ट्यूटोरियल देने वाला हूँ। क्योंकि अभी कॉमेडी वीडियो भी इंस्टाग्राम रील पर बहुत जाते हैं, सो वायरल हो रही है। जैसे सागर भाई बनाते हैं और ओ इंदौरी भाई बनाते हैं। तो इस तरह इनके जैसे वीडियो बनाने के लिए आपको किस किस एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी, आपको क्या क्या कंटेंट की जरूरत पड़ेगी, मैं आज की वीडियो में कंप्लीट ट्यूटोरियल देने वाला हूँ। अगर आपको कॉमेडी वीडियो बनाना नहीं आता है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो 100% मैं कह सकता हूँ कि आपको वीडियो बनाना आ जाएगा। साथ ही गाइस, हो सकता है वीडियो थोड़ी लंबी बन जाएगी, बट वीडियो लास्ट तक देखने के बाद आपका सारा डाउट क्लियर होगा। साथ ही गाइस, आपको साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करना है, कौन सा साउंड इफेक्ट कैसे लगाना है, सारा चीज़ आपको बताने वाला हूँ। कहाँ से आपको कंटेंट बनाना है, कहाँ से आपको कंटेंट खोज के लाना है, ये सारी डिटेल आपको इसी वीडियो में मिलेगी। तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी गाइस, प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया और तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। और आज का वीडियो को लाइक एम रखते हैं केवल 5000 लाइक, और फर्स्ट टाइम मेरे चैनल विजिट किए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करके आल पर क्लिक कर दें। सो गाइज, लेट ना करते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, देख लेंगे यहाँ से मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ गया। तो आपको फ़नी वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले आपको फ़नी जोक की ज़रूरत पड़ेगी, ताकि उसको याद करके आप वीडियो बना लेंगे। तो आपको फ़नी जोक के लिए यहाँ पे मैं दो एप्लीकेशन बताऊंगा। पहला था वो फ़नी जोक, और दूसरा आपको जो एप्लीकेशन है हिंदी जोक्स करके है। तो इस दोनों एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, और ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में फ्री मिल जाएगा, आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ से कोई एक एप्लीकेशन यहाँ से मैं ओपन करके आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे तो आप देख लेंगे, यहाँ पर संता बनता वाला मिल जाएगा, क्लासरूम वाला मिल जाएगा, और यहाँ से कपल वाला मिल जाएगा, फ़नी शायरी का मिल जाएगा। तो यहाँ से आपको बहुत सारे से आपको फ़नी स्टेटस आपको बहुत सारे से मिल जाएंगे। जैसे आपको यहाँ से क्लासरूम वाला अगर वीडियो बनानी है तो इस ऐसे वीडियो बनाने के लिए आपको दो लोग की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे जैसे देख लेंगे यहाँ पे कुछ इस तरह का ऐसे। तो आप यहाँ पे देख लेंगे, कोई यहाँ से ओपन कर लेंगे तो देख लेंगे एक अध्यापक, एक को अध्यापक बनना होगा और दूसरे को विद्यार्थी बनना होगा। तो आपको दो लोग की ऐसी वीडियो बनाने के लिए दो लोग की जरूरत पड़ेगी। जैसे अध्यापक कहता है चांद पर पहला कदम रखने वाले व्यक्ति का नाम बताओ, तो विद्यार्थी बोलता है नील स्ट्रॉम। तो आप ऐसे करके आप अपनी वीडियो बना सकते हैं। दो लोग की जरूरत पड़ेगी, तो अपना वीडियो ऐसे शूट कर लीजिएगा। साथ ही इसको शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ से इसको शेयर भी कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, या कॉपी वॉपी करना चाहते हैं यहाँ से कॉपी वॉपी भी कर लेंगे। तो इसको मैं यहाँ से बता दें। तो इस तरह करके आपको बहुत सारे से हिंदी और इंग्लिश में आपको यहाँ से आपको फ़नी वीडियो, यहाँ से फ़नी स्टेटस आपको देखने को मिल जाएंगे, तो आप वो ले लीजिएगा। साथ ही अगर दूसरे एप्लीकेशन के बारे में बात कर लो तो हिंदी यहाँ पे जोक्स के बारे में, तो यहाँ पे भी आपको बहुत सारे ऐसे मज़ेदार आपको यहाँ से जोक्स देखने को मिल जाएंगे। डायरेक्टली यहाँ से भी कोई यहाँ पे ऐसे ले के अपनी वीडियो बना सकते हैं, लोट पोट वाला जैसे यहाँ पर करते हैं। तो देख लेंगे बहुत ही संता बनता है ऐसे करके, ऐसे पति पत्नी वाले भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप इसको बना लीजिएगा, अपनी वीडियो शूट कर लीजिएगा। और वीडियो शूट करने के बाद आपको कैसे साउंड इफेक्ट लगाना है, कैसे आपको यहाँ पर ब्लैक एंड वाइट वाला इफेक्ट लगाना है, इसके लिए हमें एक एडिटर की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए वो एप्लीकेशन पहले ओपन कर देते हैं। सो गाइज, हमें फ़नी वाली वीडियो एडिट करने के लिए यहाँ से काइनमास्टर एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी। तो इस एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, बट आपको वाटरमार्क दिखेगा। अगर विदाउट वाटरमार्क वाला चाहते हैं, प्रो वर्जन वाला, तो ये मेरी इंस्टा आईडी मेरे को यहाँ से फॉलो करके मैसेज करेंगे तो मैं विदाउट वाटरमार्क प्रो वर्जन वाला काइनमास्टर आपको दे दूँगा। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले आपको यहाँ से क्रिएट नाउ वाले ऑप्शन पर ऐसे आपको क्लिक कर देना होगा। और क्लिक करने के बाद आप फ़नी वीडियो किस लिए एडिट करना चाहते हैं, यूट्यूब के लिए करना चाहते हैं या इंस्टाग्राम रील के लिए। तो इंस्टाग्राम रील का जो रेशियो होता है 9:16 रेशियो, आपको इस पर से क्लिक करके यहाँ से आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर से क्लिक कर देना होगा। और क्लिक करने के बाद यहाँ जो अपनी वीडियो शूट किए हैं, सबसे पहले अपनी वो वीडियो सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ से मैं अपनी वो वीडियो अपना सेलेक्ट कर लेता हूँ, जिसमें हमें फ़नी इफेक्ट हमें लगाना है, साथ ही हमें कलर ग्रेड करना है ब्लैक एंड वाइट वाला। गाइस, अभी देख लेंगे हम लोग की वीडियो कुछ इस तरह का, ऐसे भी नॉर्मल वीडियो में कुछ इस तरह का ऐसे बोल रहा हूँ, और इसमें कुछ ऐसे कुछ कॉमेडी कर रहा हूँ, बट आपको यहाँ पे कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा क्योंकि यहाँ पे मैं कोई साउंड इफेक्ट नहीं लगाया हूँ। तो आपको कैसे साउंड इफेक्ट लगाना वो चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो गाइस, आपको साउंड इफेक्ट लगाने के मैं आपको दो तरीका बताऊँगा। पहले तो आप ऑडियो से लगा सकते हैं, दूसरा आप वीडियो से लगा सकते हैं। तो ऑडियो से लगाने के लिए जैसे आपको अपना इस वाले पार्ट में यहीं पर अपना यहाँ पर साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ से ऑडियो वाले ऑप्शन में जाना होगा। और जाने के बाद गाइस, यहाँ से देख लेंगे, जैसे हम नीचे जाते हैं यहाँ पे, तो आपको फोल्डर वाले ऑप्शन में मैं रखा हूँ यहाँ पे। यहाँ देख लेंगे कुछ यहाँ पे देख रहे हैं, नो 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 फ़नी वाला जो नहीं चलता अभी ट्रेंड में वो चल रहा है, ये वाला मैं इफेक्ट लगाना चाहता हूँ यहाँ से। तो मैं यहाँ पे देख लेंगे, यहाँ पे मैं इसको ऐड कर लिया यहाँ से। और ऐड करने के बाद देख लेंगे कुछ यहाँ पे इस तरह का ऐसे हम लोग का हो गया। और होने के बाद गाइस, आपको क्या करना है वो चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ। सबसे पहले देख लेंगे, आप यहाँ पर कोई इफेक्ट इतना लगाना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, आपको इस पर ऐसे क्लिक कर देना होगा। आप जितना यहाँ पे साउंड रखना चाहते हैं आप उतना यहाँ से ऐसे रख लीजिएगा। जैसे मैं इतना ऐसे रख लिया हूँ यहाँ पे ऐसे इतना। और रखने के बाद आपको क्या करना होगा, जो आपके इधर का एक्स्ट्रा पार्ट है आप उसको सिंपल तरीका से यहाँ से ट्रिम कर सकते हैं। कैची वाले ऑप्शन पे चलेंगे और ट्रिम टू राइट ऐसे कर देते हैं, तो हम लोग कुछ इस तरह का ऐसे डिलीट हो गया। और डिलीट होने के बाद अभी हम लोग का देख लेंगे कुछ इस तरह का ऐसे आपको साउंड इफेक्ट ऐसे सुनने का आपको मिल जा रहा है। यहाँ पे देख लेंगे, यहाँ पे
तो देख लेंगे यहाँ पे ऐसे कुछ इस तरह का ऐसे हो गया। तो गाइज अभी देख रहे होंगे हम जो बोल रहे हैं यहाँ पे ऊपर ये ज़्यादा साउंड आ रहा है, तो इसको हमें वॉल्यूम की इसको कम करना होगा। तो आप यहाँ से इसको कम बेसी भी यहाँ से इसको कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे मैं इसको इतना ऐसे कम कर देता हूँ। साथ ही इसको आप बैकग्राउंड में लगाना चाहते हैं, जैसे आप बोले आपका साउंड इफेक्ट कुछ इस तरह का चले, तो यहाँ पे आपको जो डकिंग का जो ऑप्शन दिख रहा है इसको ऑन कर देते हैं। तो ये जो आपकी जो साउंड है ये आपकी आवाज़ से नीचे रहेगी और जो आप बोलेंगे ये ऊपर रहेगी, ताकि आपकी जो आवाज़ जो बोल रहे हैं वो क्लियर सुनाई दे। तो कुछ इस तरह का ऐसे हो गया। सो गाइस इतना होने के बाद जैसे आप चाह रहे हैं गाइस यहाँ पे अगर ब्लैक एंड व्हाइट वाला इफेक्ट देना, जैसे बोलने के बाद कुछ इस तरह का ब्लैक एंड व्हाइट हो जाता है, तो आपको इतना ऐसे क्लिक कर देना होगा। और यहाँ से मैं अपने म्यूजिक के साइज में इसको मैं कट कर देता हूँ इतना। और करने के बाद आपको क्या करना होगा, आप इस वाले पार्ट में ब्लैक एंड व्हाइट वाला लगाना चाहते हैं तो इसको इस पर ऐसे आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद जैसे यहाँ से कलर फिल्टर वाले ऑप्शन में चलते हैं यहाँ पे, और जाने के बाद बेसिक वाले ऑप्शन में जाना होगा। और जाने के बाद यहाँ से आपको यहाँ से इफेक्ट आपको ऐड करना होगा। यहाँ से जैसे मैं आपको लगा के यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ यहाँ से, तो आप देख लेंगे कुछ इस तरह का ऐसे B18 का एक करके है, ये कुछ इस तरह का ऐसा हम लोग का ब्लैक एंड व्हाइट वाला इफेक्ट यहाँ पे ऐसे लग गया हम लोग प्रॉपर तरह से। लगने बाद गाइस अभी देख लेंगे हम लोग को इफेक्ट तो लग गया और यहाँ पे साउंड भी लग गया, लेकिन अभी भी मज़ा नहीं आ रहा, क्योंकि हमें कुछ गिल्च वाला इफेक्ट ऐसे देना होगा। तो गिल्च वाला इफेक्ट कैसे देना वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो आपको म्यूजिक का लिंक और गिल्च इफेक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो इसके लिए आपको यहाँ से लेयर वाले ऑप्शन में जाना होगा और यहाँ से मीडिया में चलेंगे, और जाने के बाद वो मैं गिल्च इफेक्ट वाला इफेक्ट में लगा लेता हूँ। यहाँ से देख लेंगे कुछ इस तरह का ये गिल्च इफेक्ट वाला है। तो मैं इसको यहाँ से मैं लास्ट वाला पार्ट यहाँ पर ऐड करूँगा, क्योंकि लास्ट वाला पार्ट बहुत ही मज़ेदार यहाँ पे इफेक्ट यहाँ पे ऐड हुआ है। यहाँ पे देख लेंगे कुछ इस तरह का ऐसे हो गया। और होने के बाद हमारा कुछ एक्स्ट्रा पार्ट है इसमें, उसको भी हम कट कर लेंगे यहाँ से। तो आपको यहाँ से इस पर क्लिक करके ट्रिम टू लेफ्ट कर देंगे, आपको ये कट हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना होगा, इसको फुल स्क्रीन में करने के लिए आपको यहाँ से कैंची वाले बगल में इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से फुल स्क्रीन कर लेंगे। और करने बाद इसका ब्लेंडिंग मोड आप देख रहे होंगे यहाँ पे, अगर आपको प्ले करके आपको दिखाऊं तो देख कुछ नहीं दिख रहा है, कुछ इसी तरह का ऐसे दिख रहा है। तो इसका ब्लेंडिंग मोड आपको ऑन करना होगा। आपको इस वाले इफेक्ट वाले पे ऐसे क्लिक करके नीचे स्क्रॉल करके चलेंगे, और जाने के बाद यहाँ से ब्लेंडिंग वाले मोड में चलेंगे। और जाने के बाद यहाँ से आप स्किन जैसे कर देते हैं तो ये आपका हट जाएगा। और यहाँ पे देख लेंगे आपको हल्का यहाँ पे गिल्च इफेक्ट ऐसे आपको देखने को ऐसे मिल जा रहा है आपकी वीडियो में। देख लेंगे कुछ इस तरह का ऐसे एक्टिंग करके, अब मैं कुछ इस तरह से जाने की ऐसे एक्टिंग कर रहा हूँ यहाँ पे देख लेंगे। सो गाइस देख लेंगे यहाँ पे मैंने साउंड इफेक्ट भी लगा दिया, आपको गिल्च इफेक्ट कैसे लगाना है। साथ ही आपको यहाँ से ब्लैक एंड व्हाइट वाला भी इफेक्ट लगा लिया। अगर आपके पास कोई साउंड है उसका अगर वीडियो डिलीट करना चाहते हैं, म्यूजिक ऐड करना चाहते हैं, तो वो कैसे करना है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। जैसे यहाँ पर आपको फिर से एक फनी वाली यहाँ से इफेक्ट डाउनलोड ऐड करना है, बट एक चीज़ प्रॉब्लम है वो वीडियो है, तो उसको कैसे आपको ऑडियो में कन्वर्ट करना है वो चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो इसके लिए आपको फिर से यहाँ से लेयर वाले ऑप्शन में जाना होगा, मीडिया वाले ऑप्शन में चलेंगे, और वो फिर से आपको वो साउंड इफेक्ट जो आपकी वीडियो वाली है आप वो सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे आपका ये वाली साउंड इफेक्ट, इसको मैं यहाँ से ओके पे ऐसे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ से आप इसको प्ले करके इसको सुन लीजिए कौन सा आप साउंड इफेक्ट इसमें ऐड करना चाहते हैं, कौन सा पार्ट वाला यहाँ पे ऐसे। तो देख लेंगे जैसे मेरे को यहाँ से ये वाला मेरे को इतना, मैं ऐसे करने के बाद इस पर ऐसे क्लिक करके स्केच वाले ऑप्शन में चलूँगा और यहाँ से ट्रिम टू लेफ्ट कर दूँगा। और कुछ आगे जाने के बाद यहाँ से मैं इतना ही साउंड इफेक्ट इसका रखना चाहता हूँ, यहाँ पे ट्रिम टू राइट कर देता हूँ। करने बाद गाइस देख लेंगे भी हम लोग का जो वीडियो है यहाँ पे ये वीडियो भी चल रहा है और यहाँ पे साउंड भी इफेक्ट ऐसे लग गया। तो आप इस वीडियो को डिलीट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको इस पर ऐसे क्लिक कर देना होगा, और क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करके चलते हैं। तो इसका हमें म्यूजिक निकाल लेना होगा। ये वीडियो जो दिख रहा है फोटो, इसको डिलीट करने के लिए यहाँ पे एडजस्ट ऑडियो को जो ऑप्शन दिख रहा है आपको एडजस्ट ऑडियो वाले पे ऐसे क्लिक कर देना होगा। और इस वाली वीडियो पर फोटो पे क्लिक करने के बाद यहाँ से इसको सिंपल तरीके से इसको डिलीट कर लेंगे। सो गाइस अब देख लेंगे हम लोग की जो वीडियो है प्रॉपर तरह से साउंड इफेक्ट भी लग गई, और यहाँ से अगर आप ऑडियो भी लगा सकते हैं और वीडियो भी लगा सकते हैं, तो मैं दोनों साउंड इफेक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और एक साउंड इफेक्ट में आपको यहाँ से 30+ आपको साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, आप उसको सुन के अपने वीडियो में यहाँ पे ऐड करके फनी वीडियो बना लेंगे कुछ इस तरह का। सो गाइस इतना करने के बाद अगर आपकी वीडियो फाइनली बन के तैयार हो जाती है और इस वीडियो को अपने गैलरी में सेव करना चाहते हैं, तो ऊपर आपको तीर वाले ऑप्शन पर ऐसे क्लिक कर देना होगा, और यहाँ से अपना रेशियो मिलाने के बाद जैसे यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पर ऐसे क्लिक करते हैं तो ये वीडियो आपकी गैलरी में जाके सेव हो जाएगी। सो गाइज आई होप कि वीडियो लास्ट तक देखे होंगे तो फनी वीडियो बनाना सीख गए होंगे गाइज, क्योंकि मैंने इस वाली वीडियो में आपको बहुत ही सिंपल से सिंपल और इजी से इजी तरीका बताया कैसे आपको सारे कंटेंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जो कि इन मटेरियल को यूज करके आप फनी वीडियो बना सकते हैं। तो गाइज इस वीडियो को देखने के बाद आपको थोड़ा भी नॉलेज मिला होगा इस, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट किए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करके ऑल पर क्लिक कर दें। सो गाइज आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।